बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर इंसान को हिचकी बन जाती है कि वो हिचकी रुकने का नाम नहीं लेती और जोक दर जोक हिचकी आती रहती है। अब बाज़ परेशानी के आलम में ना कोई बात मुकम्मल कर सकते हैं, ना कोई पानी पी सकते हैं, ना कोई चीज़ खा सकते हैं, वो हिचकी का सबब बन जाती है। अब वो हिचकी कैसे दूर की जाए, उस हिचकी से कैसे बचा जाए, महफूज रहा जाए कि जब आपको हिचकी हो, हिचकी आए या लग जाए पक्की, तो बाज़ ऐसे एक शख्स ऐसा था कि जिसको हिचकी एक बार आई तो फिर उसको हिचकी रुकी नहीं। वो हिचकी आती रही और वो बेचारा इसी हिचकी में ही रहा कि कोई बात करे तो बीच में हिचकी, खाने में हिचकी, पीने में हिचकी। अब वो हर तरह से बिल्कुल परेशान और बेबस हो चुका था। तो इसलिए जब आप पर हिचकी आए तो आप पानी लें और 33 मरतबा या हफीज़ु अव्वल आखिर एक मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, या हफीज़ु पढ़कर आप उस पानी पे दम करें और ख़ुद पर भी दम करें। और आपने कुछ सेकंड आपने हाथ नाक और मुंह पर रख कर कुछ सेकंड आपने सांस को रोकना है। उसके बाद छोड़कर फिर आप वो 3 सांस में औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़कर तो वो पानी पी लें उस पर दम करके। इंशाअल्लाह ताला आपकी हिचकी ख़त्म हो जाएगी। जो मुतवातिर हिचकी आ रही है, तकलीफ़ में है जिस हिचकी में, वो इंशाअल्लाह तकलीफ़ भी दूर होगी और हिचकी भी इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी।